तो दोस्तों आज एक बार फिर पहुंच चुका हूं मैं सतलुज नदिया के किनारे रोपड़। 2-3 लोकेशन चेंज कर चुका हूं मैं, कुछ नहीं लगा। अब हार फार के ये 3 नंबर ठोकर पे आया हूं। देखते हैं क्या लगता है। पानी बहुत गंदा है, देखेंगे क्या लगेगा। बाकी और शिकारी बैठे हैं यहाँ पे लोकल। बस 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 इसके लिए तो जरूरत ही नहीं है। दोस्तों 12 बज चुके हैं, अभी एक ही पीस लगा है। पानी थोड़ा गंदा है, काफ़ी गंदा है। इसलिए मैं रोड भी अभी बाइक पे ले ली है। रोड यूज़ ही नहीं कर रहा हूँ मैं आज, सिर्फ रोड बढ़िया पानी में चलता है बस। तो आटा और कुछ लगा रहा हूँ, देखने लगेगा शाम तक। घूमते घूमते
इकट्ठी हो गई 3-4 कितनी हैं।